إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق وجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا قابل احترام حاضرین, ہر قسم کی تعریف, توصیف, بڑائی, کبریائی اس اللہ وحدہ لا شریک للائق ہے جس نے ہمارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی عمومی طور پر نمونہ بنایا ہے. آپ کی پوری زندگی, 63 سالہ زندگی ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہے, اور اس میں خاص کر 23 سالہ نبوی زندگی ہماری زندگی کے ایک ایک پہلو اور ایک ایک کام کے لیے بہترین دلیل اور نمونہ ہے. لاکھوں درود و سلام اللہ کے سارے انبیاء پر, خصوصاً آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر, جنہوں نے اسلام کو پھیلانے, عام کرنے, لوگوں کے درمیان توحید کی دعوت دینے کے لیے رات دن محنت کی, کوشش کی, کبھی آرام نہیں کیا, کبھی چین کی نیند نہیں سوئے, نہ کبھی دن میں آپ نے سکون کی سانس لی, نہ کبھی رات میں آپ نے راحت بھر آنکھ بند کیے ہیں. محترم حضرات, اس سے پہلے آپ کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی کا ذکر کیا گیا تھا, جس میں بات بتائی گئی تھی کہ مکے کے اندر مسلمانوں کا رہنا, جینا اسلام کی وجہ سے بہت مشکل ہو گیا تھا. دشمن ہر طرف سے مسلمانوں کو ستاتا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ستاتا, پریشان کرتا, کبھی پروپیگنڈوں کے ذریعے, کبھی نعرہ بازی کے ذریعے, کبھی الزامات کے ذریعے, اور دوسرے ناحیے سے مالی طور پر اور رشتہ داری طور پر اخوت کے لحاظ سے مسلمانوں کو, نبی کو لوگ ستاتے تھے, پریشان کرتے تھے. ایسے وقت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انتظار کرتے تھے کہ اللہ کی طرف سے کوئی خاص مدد حاصل ہو جائے, رب العالمین کی طرف سے کوئی خاص حکم آ جائے. تو اسی درمیان میں مکی دور کے آخری سالوں میں حج کے لیے مدینے سے لوگ آئے, اور آ کر انہوں نے آپ کی دعوت کو سنا, آپ کی تعلیم کو سنا, آپ کی دعوت پسند آ گئی, آپ کی تعلیم پسند آ گئی, اسلام قبول کر لیے. اور اسلام قبول کرنے کے بعد آپ کو دعوت دی, کہا اے نبی آپ مدینہ آ جائیے, ہم آپ کا بھرپور ساتھ دیں گے, جسمانی طور پر ساتھ دیں گے, مالی طور پر ساتھ دیں گے,
जिस तरह की भी आपको मदद की ज़रूरत हो हम अपने आप को हमेशा आगे रखेंगे। तो मदीने वालों ने जब ये पैगाम पेश किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थोड़ी हिम्मत भर आई, और ये हिम्मत इसलिए थी कि मदीने वालों के इस पैगाम से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मसाइब के गम व अलम के बड़े बड़े पहाड़ टूट गए थे। आपके चचा अबू तालिब का इंतकाल हो गया था जो आपको सहारा देते थे, एक मजबूत आसा के तौर पर आपका ताउन करते थे, और आपकी चहेती बीवी खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा का इंतकाल हो चुका था जो घर के अंदर आपको तसल्ली के कलिमात इस्तेमाल करती थी और आपको एक धारस देती थी और आपके दिल के गम को हल्का करती थी। और उसके साथ साथ एक बहुत बड़ा पहाड़ इस ताइफ की शक्ल में आपके सामने आया था कि आपने देखा कि मक्के वाले आपकी बात नहीं मान रहे हैं और ये मक्की की ज़मीन तंग होती जा रही है, दुश्मनों का सताना अबू तालिब के चले जाने से ज़्यादा हो गया है। तो सोचा कि चलो ताइफ जाते हैं, वहाँ पर इस्लाम को फैलाते हैं, वहाँ तौहीद की दावत को देते हैं। जब आप सल्लम तन्हे तन्हा वहाँ पर पहुँचे तो लोगों ने आपकी दावत को कबूल नहीं किया, और कबूल ना करने के बावजूद पत्थरों से मार कर लहूलुहान कर दिया। तो इससे भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ही ज़्यादा गमजदा हो गए थे। तो ऐसे वक्त में अल्लाह ताला ने तसल्ली के लिए दो चीज़ें आपके सामने पेश की। पहली चीज़, अल्लाह ताला ने आपको मेराज कराया, अपने पास आपको बुलाया ताकि आपको तसल्ली मिल जाए और ये बात मालूम हो जाए कि अल्लाह की नुसरत आपको शामिल होने वाली, अल्लाह की मईयत आपके साथ है, ज़रूर अल्लाह ताला आपकी मुसलमानों की दीन की मदद करेगा। और दूसरी जो चीज़ रब्बुल आलमीन ने तसल्ली के तौर पर आपको दी वो मदीने वालों के इस्लाम में ला आना, कि मदीने वाले इस्लाम में आए और उन्होंने आपको पैगाम दिया मदीना आने। इस पैगाम के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतज़ार कर रहे थे कि अल्लाह का हुक्म आ जाए हिजरत कर जाएं, तो हुक्म के इंतज़ार में थे कि यहाँ मक्के वालों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की साजिश करना शुरू कर दिए और आपका सफाया करने के मशवरे करने लगे, तो जिसमें शैतान शरीक हो गया, अबू जहल ने भी शरीक होकर मशवरा दिया कि सारे कबीले के एक एक नौजवान को जमा करें और सब मिलकर एक ही मरतबा आप पर हमला कर दें, तो ये मोहम्मद के खानदान वाले किसी का बदला नहीं ले सकते। अब ये फैसला हुआ ही था कि रब्बुल आलमीन ने भी फैसला सुना दिया कि अब आप यहां पर ना रहें, आप हिजरत करके मदीना चले जाएं। मोहतरम हजरात, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना आए, लेकिन हिजरत से पहले आप अल्लाह ताला से बार बार दुआ किया करते थे। रब्बुल आलमीन ने आपको ये दुआ सिखाई, कहा कि ऐ नबी आप ये दुआ कीजिए। रब्बुल आलमीन ने फरमाया उकुर रब्बी अदखिलनी मुदखल सिद्किन वाखरिजनी मुखरज सिद्किन वजअल्ली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। ऐ नबी आप ये दुआ कीजिए कि ऐ मेरे परवरदिगार तू मुझे अच्छी जगह पर दाखिल करा दे और तू मुझे अच्छी जगह से बाहर निकाल दे और तू अपनी जानिब से मुझे एक बेहतरीन दलील हुज्जत और बड़ी मदद तू मुझे अता कर। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि तुम ये दुआ पढ़ा करो, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ पढ़ा करते थे। और सहाबा ने इस आयत की तफसीर में ये बात बताया और मुफस्सिरीन ने भी कहा कि इस दुआ के अंदर जो जगहों का जिक्र किया गया है इसमें मक्का और मदीने का जिक्र है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि तुम दुआ पढ़ो रब्बी अदखिलनी मुदखल सिद्किन कि ऐ अल्लाह तू मुझे अच्छी जगह पर दाखिल करा दे, तो यहाँ मदीना मुराद है कि अल्लाह ताला ने आपसे कहा कि तुम मदीना जाने की दुआ करो और कहा वाखरिजनी मुखरज सिद्किन जो अच्छी जगह है इस जगह से अच्छे से तू मुझे निकाल दे, तो यहाँ मक्का मुराद है कि अल्लाह ताला के नज़दीक ये मक्का भी मुबारक है, अल्लाह ने इसे मुबारक बनाया है, अच्छी जगह बनाया है, और मदीना भी मुबारक है, अल्लाह ने मदीना को भी मुबारक बनाया है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से काबतुल्ला से बहुत मोहब्बत करते थे, यही वजह है कि हिजरत करके जब जा रहे थे तो काबतुल्ला की तरफ रुक करके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि ऐ काबा कि ये कौम मुझे निकाल रही है इसलिए मैं जा
रहा हूं, वरना मैं यहां से नहीं जाता। आप सल्लम काबतुल्ला से बहुत मोहब्बत करते थे, इसीलिए इस दुआ के अंदर ये तालीम दी गई कि तुम इस तरह दुआ करो, वह अखरिजनी मुखरज सिदकिन, अच्छी जगह से अच्छे अंदाज में तू मुझे बाहर निकाल दे, वजअल्ली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा, और तू अपनी जानिब से मुझे एक मजबूत दलील अता कर, एक बेहतरीन मदद अता कर। तो अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया, आप अबू बकर रदी अल्लाह ताला अन्हु के जरिए मदीना की तरफ हिजरत करके चले गए। हिजरत करके जब आप निकले तो तकरीबन 2 महीने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में पहुंचे। 2 महीने तक आप सफ़र में थे, हिजरत में थे, और इस दौरान बहुत सारी चीज़ें पेश आईं, बहुत सारे कारनामे वहाँ, मोजिज़ात वहाँ पेश आए। यकीनन जब आप सल्लम हिजरत करके मदीना पहुँच रहे थे तो इस दरमियान में मदीने के अंदर इस्लाम दाखिल हो चुका था। आप सल्लम के जाने से पहले ही आपने बास सहाबा को दाई बनाकर मदीने को रवाना कर दिया था, जिसमें मुसाब इब्ने उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हु भी थे, वहाँ जाकर ये दावत का काम करते थे, और मुसलमानों की एक तादाद जम गई थी, बढ़ गई थी, बल्कि सीरत निगारों ने कहा कि मक्के से बढ़कर मक्के में जितने मुसलमान थे उससे ज़्यादा मुसलमान मदीने में हो गए थे, इस्लाम वहाँ फैल चुका था। और इसलिए आप सल्लम की आमद पर लोग हर दिन इंतज़ार करते थे, लोगों का ये मामूल था, मदीने वालों का ये मामूल था, सुबह सवेरे मदीने से बाहर जाते, इंतज़ार करते, देखते कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। जैसे ही धूप सख्त हो जाती, गर्मी बढ़ जाती, फिर अपने घर लौट जाते। और ये सिर्फ मुसलमानों की बात नहीं, मुसलमानों के साथ साथ यहूद भी इंतज़ार कर रहे थे, मुशरिकीन भी इंतज़ार कर रहे थे कि आखिर देखें कि वो आखिरी नबी कौन है, वो नबी कौन है कि जिसके मानने वाले मदीने के अंदर भी ज़्यादा हो गए हैं। जैसे ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खबर पहुंची तो बड़ी तादाद में, तकरीबन 500 से ज़्यादा की तादाद में सारे के सारे लोग जमा हो गए आपका इस्तकबाल करते हुए, खुश आमदेद कहते हुए, और सबके चेहरों पर खुशी के आसार हैं, इस कदर खुश हैं कि लड़कियां अशार कहते हुए आपका इस्तकबाल कर रही हैं, छोटी बच्चियां अशार के जरिए आपका इस्तकबाल कर रहे हैं, और सहाबा मदीने के अंदर अपने घरों को संवार रहे हैं कि अल्लाह के नबी आए तो हमारे घर में ठहरें, सब मेहमान बनाने के लिए तैयार है, हर एक सहाबी इंतजार कर रहा है कि अल्लाह के नबी मेरे घर के मेहमान बने, सब की यही फिक्र थी, कोशिश थी कि आप सल्लम मेरे घर में आकर उतरें। जैसे ही आप सल्लम मदीने में दाखिल हुए, अनस रजी अल्लाह ताला हु कहते हैं, उस वक्त मैं छोटा बच्चा था जब आप आए मदीने के अंदर, तो मैंने देखा कि आप सल्लम का वो नूरानी चेहरा, वो रोशन चेहरा इस कदर अजीम था कि आपके आने की वजह से सारा मदीना चमकने लग गया, सारा मदीना रोशन हो गया, और यही वो चेहरे की कैफियत थी। अब्दुल्लाह इब्ने सलाम रजी अल्लाह ताला अन्होंने जो अभी इस्लाम लाने से पहले की बात बाद में बयान करते हैं कि उन्होंने आपको देखते ही कह दिया कि लोग इसे नबी कह रहे हैं, इसका चेहरा बताता है यकीनन ये झूठा नहीं है, ये झूठा नहीं है, इस कदर पुर रौनक चेहरे वाला इंसान ये झूठा नहीं हो सकता। और यकीनन यही वो असर था कि अब्दुल्लाह इब्ने सलाम एक यहूदी थे, यहूदियों के बड़े सरदार थे, एक बड़े आलिम माने जाते थे, मदीने में आने के बाद सबसे पहले यहूदियों में इस्लाम लाने वाले अब्दुल्लाह इब्ने सलाम रज़ी अल्लाह ताला अलगर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुँच गए। मोहतरम हजरात, मदीना एक तारीखी शहर है, हिजरत से पहले वहाँ बहुत सारे लोग आबाद थे, और वहाँ रहने वालों में 2 तरह के लोग थे, एक मुशरिकीन औस व खजरज के लोग, और दूसरे यहूद। यहूद असल में मुसलमान मदीने के रहने वाले नहीं थे, बल्कि ये लोग रोम के इलाके में थे, रूमी बादशाह ने उन पर जुल्म किया, अशूरी बादशाह ने उन पर जुल्म किया, तो वहाँ से भाग कर ये लोग मदीना आ गए थे, मदीना में रहने लगे। लेकिन ये बड़े मक्कार, बड़े चालाक,
और इनकी मक्कारी इतनी ज़्यादा उस ज़माने से लेकर आज तक कि वो हर हमेशा लोगों पर हुकूमत करने की फ़िक्र करते हैं, और उन्हें मालूम है कि लोगों पर हुकूमत करने का बेहतरीन तरीक़ा ये है कि सबसे पहले लोगों के पैसों पर कब्ज़ा जमाएं और उनके पैसे लेकर छीन कर उन्हें कमज़ोर कर दें। और वहीं से यहूदियों ने मदीने वाले जो मुशरिकीन पहले से वहाँ थे उनकी तिजारत में दाखिल होकर उनकी तिजारत को कमज़ोर करने की कोशिश की, और कमज़ोर करने का तरीक़ा ये था कि आपस में लड़ाना, औस व खजरज के दरमियान लड़ाइयाँ पैदा करना, और जब ये लड़ते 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 जब इनके पैसे ख़त्म हो जाते तो यहूदी कहते कि तुम अपनी लड़ाई बाकी रखो, अगर पैसों की ज़रूरत है तो हम तुम्हें कर्ज देते हैं, सूदी कर्ज़ देते हैं। तो वहाँ से सूदी कर्ज़ का सिलसिला यहूदियों ने शुरू किया और औस व खजरज के लोग इनसे सूदी कर्ज़ लेते, फिर लड़ते, जब वो रुपये पैसे ख़त्म हो जाते तो सूदी कर्ज़ के तौर पर रहन के तौर पर जो चीज़ें जायदाद की शक्ल में रखी गई थी यहूद उन पर कब्ज़ा जमा लेते, अपनी मिल्कियत में उन्हें कर लेते। तो इस तरह यहूदी मदीने के अंदर माली तौर पर मजबूत हो गए थे और उनका नशा था, वो चाहते थे कि यहाँ हम हुकूमत करें। और इसी हुकूमत के नशे में कभी कभी ये कहते कि आखिरी नबी आने वाला है, आखिरी नबी आने वाला है, हम उसके साथ मिलकर तुम्हारी ईंट से ईंट बजा देंगे, तुम्हें तहस नहस कर देंगे। इस तरह का दावा बार बार ये करते थे, लेकिन ये औस व खजरज के लोग जो इनके जुल्म के तहत दबे जा रहे थे, जैसे ही इन्हें मालूम हुआ कि मक्के में कोई नबी आया है तो इन्होंने फौरन नबी की दावत को कबूल कर लिया और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना आने की दावत दी। लेकिन जैसे ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आए, यहाँ यहूदियों का दबदबा कम हो गया, यहूदियों का ज़ोर कम हो गया, इसलिए कि यहूदी असल यहाँ के नहीं थे और औस व खजरज के लोग मुशरिकीन मदीने के थे, जिसकी वजह से ये लोग वक्ती तौर पर एक रोब अपने अंदर पैदा कर लिए कि अब इनकी हुकूमत चलेगी। अलगर्व यहाँ पर बात यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना आए तो मदीना आने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक बेहतरीन ठिकाना बन गया और आपने मुसलमान मक्के के अंदर मौजूद लोगों के दरमियान ऐलान किया कि तुम भी हिजरत करके मदीना आ जाओ, तो सहाबा भी हिजरत करके मदीना आने लगे। तो इस तरह मदीने में तीन तरह के लोग अब बसने लग गए, एक मुसलमान, दूसरे औस व खजरज के मुशरिकीन और तीसरे यहूद। अब यहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तीन तरह के लोगों की तरबियत, लोगों की इस्लाह और उनमें दीन को जमाने का एक बहुत बड़ा मसला आ खड़ा हो गया था, इसलिए कि ये तीन तरह के लोग तीन अकायद रखने वाले हैं, तीन अफकार रखने वाले हैं, और जो आपस में कभी मिलने वाले नहीं हैं, जो आपस में कभी एक होने वाले नहीं हैं। तो ऐसे वक्त में मुसलमानों के लिए जो मसाइल दरपेश हुए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जो मसाइल दरपेश हुए, मदीने के इब्तदाई दौर में बड़े ही कठिन थे। उनमें एक बहुत बड़ा मसला ये था कि हिजरत करके जब मुसलमान मदीना आने लगे मक्का से, तो यहाँ उनके लिए रहने के लिए घर नहीं है, कमाने के लिए तिजारत नहीं है, ज़िराअत करने के लिए ज़ाती खेती नहीं है। अब ये मुसलमान करें तो क्या करें, अपनी ज़िंदगी बनाएं तो क्या बनाएं, एक बहुत बड़ा मसला अल्लाह के रसूल के सामने ठहर गया कि इनके मसले को कैसे हल करें। और दूसरी तरफ एक बहुत बड़ा मसला ये था कि मक्के वालों ने मुसलमानों को डराया, धमकाया, तुम समझते हो कि तुम बचकर चले गए लेकिन हम मदीने में आकर तुमसे लड़ेंगे और तुम्हारा खातिमा करेंगे। एक तरफ मुशरिकीन डरा रहे हैं और तीसरी तरफ एक बहुत बड़ा मसला मुसलमानों के लिए ये भी था कि जब मुसलमान हिजरत करके मदीना आना चाहते तो मक्के वाले मक्के के अंदर मौजूद उनकी जायदाद को कब्ज़ कर लेते, छीन लेते, कहते कि तुम अगर जा रहे तो तुम तन्हा जाओ, यहाँ से मक्के का माल लेकर नहीं जा सकते, मक्के की जायदाद मक्के ही में छोड़कर जाना होगा। तो मुसलमानों की जायदाद को छीन लिया, जो मालदार थे हिजरत करके पहुँचने पर गरीब हो गए, जो खुददार थे मदीना आने के बाद अब ये दूसरों के मोहताज हो गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बहुत बड़ा मसला ठहरा
और दूसरी तरफ एक बहुत बड़ा मसला ये भी था कि मुसलमानों के हिजरत करके आने की वजह से मक्के वालों ने मदीना, मदीना के अतराफ या मदीने के बाज़ारों में जो दुकानदारी चलती है, जो मंडियां चलते हैं, व्यापार चलते हैं, सबको ऐलान कर दिया कि मुसलमान यहां से जाकर वहां बस रहे हैं, इसलिए कोई मदीना वालों से तिजारती ताल्लुक नहीं रख सकता, सबको हम बैकाट कर देते हैं, कोई तिजारत नहीं कर सकता। तो इसकी वजह से मदीने की माली हालत कमज़ोर होती गई, मुसलमानों की माली हालत कमज़ोर होती गई और मदीने के रहने वाले मुसलमानों को ताना देने लगे कि तुम्हारी वजह से हमें बैकाट किया गया, तुम्हारी वजह से हम पर ये मुसीबतें आ रही हैं। इस तरह के कई मसाइल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने थे, लेकिन आप सल्लम बड़े हिम्मत वाले, बड़े सब्र वाले, बड़े साबित कदम रब्बुल आलमीन ने आपको बनाया था। इन सारे मसाइल को सामने रखकर कभी आपने घबराया नहीं, कभी आपने अपने अंदर एक खौफ की चीज़ पैदा नहीं की, बल्कि आगे बढ़े, कदम को उठाया और चाहा कि एक एक चीज़ को हम आसानी के साथ हल करते हैं। मोहतरम हजरात, देखिए मदीना आने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जितने भी मसाइल थे, इन मसाइल को हल करने के लिए आपने जो सबसे पहला काम जो किया है वो काम है मस्जिद नबवी को बनाना। मस्जिद नबवी को बनाना सबसे पहला काम, इसलिए कि मस्जिद एक ऐसी जगह है, इस मस्जिद के ज़रिए मुसलमानों के बड़े बड़े मसलों को हल किया जा सकता है, हिम्मत दी जा सकती है, खौफ को दूर किया जा सकता है, और उससे बढ़कर इस मस्जिद के ज़रिए जो मसाइल निजी तौर पर पाए जा रहे हैं आपस में बैठकर उन्हें हल किया जा सकता है। इसलिए आप सल्लम ने मस्जिद बनाने का काम शुरू किया और ख़ुद मजदूर बन के आपने पत्थर उठाए, खुद मजदूर बनकर आपने काम किया और सहाबा को तरगीब दिलाई। मस्जिद बन गई तो आपने मस्जिद को कभी सिर्फ नमाज के लिए नहीं रखा, मस्जिद सिर्फ इबादत के तौर पर बाकी नहीं रखा, बल्कि आपने मस्जिद को एक मदरसे की शक्ल दी, मस्जिद को आपने एक यूनिवर्सिटी की शक्ल दी, मस्जिद को आपने मेहमान खाने की शक्ल दी, मस्जिद को आपने कोर्ट की शक्ल दी, फैसला करने की जगह आपने बनाया, मस्जिद को आपने पार्लियामेंट के तौर पर इस्तेमाल किया, जहां बैठकर मशवरे किए जाते, जहां बैठकर गांव के अमन के बारे में सोचा जाता, जहां बैठकर गांव के फसाद को दूर करने की कोशिश की जाती, और अगर कोई दूर दराज से लोग आते, गरीब लोग आते, तो उनके ठहरने की जगह आपने बनाया, मेहमान खाना, मुसाफिर खाना के तौर पर आपने मस्जिद का इस्तेमाल किया। आपने बताया कि मस्जिद सिर्फ इबादत की जगह नहीं है, बल्कि ये लोगों की बहबूदी, खैरकाही और लोगों की दुनिया और आखिरत की भलाई के लिए मस्जिद बनाई जाती, और सबसे पहला काम आपने इस मस्जिद बनाने का किया। इसके जरिए मुसलमानों में आपने पहले हिम्मत जुड़ाई, मुसलमानों में आपने पहले मोहब्बत को बढ़ाया, और मस्जिद बनाने के बाद जो दूसरा काम आपने किया इन सारे मसाइल को हल करने में, वो है मुहाजिरीन और अंसार सहाबा के दरमियान भाईचारा कायम करना। मुहाजिरीन और अंसार सहाबा जो एक मदीने के रहने वाले हैं और दूसरे मक्के से आने वाले हैं, मदीने के रहने वालों के पास अपना माल है, अपना घर है, अपनी जायदाद, जो मक्का से आए थे पूरे खाली हाथ, ना पैसा उनके पास, ना रहने के लिए घर है, ना खेती करने के लिए कोई ज़मीन है, निहत्ते हैं, खाली हैं, ये परेशान थे। ऐसे वक्त में आपने दोनों के दरमियान भाईचारा कायम किया। इब्नुल क़य्यिम रहिमहुल्लाह कहते हैं कि अनस इब्ने मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर में आपने सारे सहाबा को जमा किया, मुहाजिरीन और अंसार सहाबा को जमा किया जो 90 की तादाद में थे, आधे अंसार थे आधे मुहाजरीन थे, सबको बिठाकर आपने उल्फत की बात, मोहब्बत की बात, उखुवत की बात की और कहा कि देखो ये मजबूर हैं, इन्हें घर की ज़रूरत है,
ये मजबूर हैं, इन्हें रुपये पैसों की ज़रूरत है कि यहाँ कुर्बानी की ज़रूरत है, कौन कुर्बानी देगा। ये अंसार सहाबा, इनके अंदर ईमान इस कदर मजबूत हो गया था, इन्होंने आगे बढ़कर पेश किया, अल्लाह के नबी हम देंगे, हम अपना घर देंगे, हम अपनी जायदाद को आधा बांट कर देंगे, अपनी तिजारत को देंगे, दुकानदारी को देंगे। बल्कि ये तो छोड़ो मामूली बात है, बल्कि बाज़ अंसार सहाबा ने यह भी कहा, अगर मेरे पास चार बीवियाँ हैं तो मैं उसमें से एक को तलाक दे देता हूं, अगर किसी को बीवी की जरूरत है तो वो भी शादी कर ले। इसलिए कि जो आदमी गरीब हो, जिसके पास ना घर हो, ना तिजारत हो, जिसके पास ना पैसा हो, तो कौन लड़की देगा, कौन शादी कराएगा। इसलिए अंसार सहाबा ने इतनी बड़ी कुर्बानी दी, कहा कि अगर मेरे पास चार बीवियां हैं तो एक को तलाक दे देता हूं। इस मुआखात के मिसालों में एक बहुत बड़ी मिसाल जो पेश की जाती है, अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु और साद इब्ने रबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मिसाल, कि आपने अब्दुर्रहमान बिन औफ मुहाजिर सहाबी, साद इब्ने रबी ये मदीने के सहाबी, इन दोनों के दरमियान भाईचारा कायम किया। तो साद इब्ने रबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि देखो मेरे दो घर हैं, एक घर तुम ले लो, मेरे तिजारत में आधा हिस्सा तुम्हारा है, और मेरी दो बीवियां हैं, तुम दोनों को देख लो, जो तुम्हें पसंद आए नाम बोल दो, मैं तलाक दे देता हूँ इद्दत गुजरने के बाद, तुम शादी कर लेना। लेकिन अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी बड़े गयूर इंसान थे, गैरतमंद इंसान थे, कहा मुझे कोई चीज़ नहीं चाहिए, बस तुम बाजार का रास्ता दिखा दो, बनू कैनुका के बाजार को तुम बता दो, मैं चला जाता हूँ। तो बनू कैनुका के बाजार को दिखाया गया, अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गए तिजारत करे, तो गया कि अल्लाह की दात पर तवक्कुल का मामला ऐसा था कि पहले ही दिन से बड़े मुनाफे के साथ घर लौटते, बड़े नफे के साथ घर लौटते, कोई दिन उनकी तिजारत में ऐसा नहीं गुजरा जिसमें मुनाफा ना हो, फायदा ना हो। इतना फायदा उनकी जिंदगी में था कि जब उनका इंतकाल हुआ तो उनकी बीवियों को तरके में, मीराथ में बड़ी बड़ी मकदार बतौर जायदाद उन्हें मिली। ये रब्बुल आलमीन ने उनकी ज़िंदगी में ऐसी बरकत दी थी, बल्कि उनकी खुददारी की ये मिसाल थी कि उन्होंने अंसारी सहाबी की किसी चीज़ को कबूल नहीं किया, बाजार गए, खुद से उन्होंने तिजारत की, मेहनत की और बड़े मालदार हो गए। अलगर्ज़ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भाईचारा मदीने के अंदर जो कायम किया था, इसके ज़रिए मुसलमानों के अंदर बड़ी मोहब्बत आ गई, और जो डर लगा हुआ था वो डर बिल्कुल ख़त्म हो गया, और मुसलमानों की इस एक जहती का असर ऐसा हुआ, मक्के वालों की ज़बानें बंद हो गईं और मदीने में रहने वाले यहूदी कोई चाल नहीं चल सके। ये मुसलमानों की आपसी इत्तेहाद और आपसी उख़ुवत की बेहतरीन मिसाल है। बल्कि इतना ही नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बाद मुसलमान सहाबा की तरबियत की, मुहाजिरीन अंसार सहाबा की तरबियत की, और तरबियत में ज़्यादातर आपने इसी बात का जिक्र बार बार किया कि सब तुम मिलकर रहो, इत्तेहाद के साथ रहो, मोहब्बत के साथ रहो। इसलिए कि आज मोहब्बत की ज़रूरत है, उल्फत की ज़रूरत है, इत्तेहाद की ज़रूरत है। और अगर हम अहादीस का जायज़ा लें तो अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस, मशहूर हदीस है, कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना में पहली मर्तबा आए तो मैंने आपकी ज़बान से जो कलिमात सुने हैं, जो तकरीर खुतबा आपने हमें दिया है, उसमें ये बात थी, आपने फरमाया था या अय्युहन्नास अफ़्शुस्सलाम वअत्इमुत्तआम वसल्लू बिललैलि वन्नासु नियाम तदखुलुल जन्नत बिस्सलाम, के लोगो सलाम को आम करो। क्यों? इससे मोहब्बत बढ़ती है, भाईचारा कायम होता है, नफरतें खत्म होती हैं, एक दूसरे के इंसान करीब होता है। कहा अफ़्शुस्सलाम, सलाम को आम करो, और आप आगे फरमाया वअत्इमुत्तआम, दूसरों को खिलाओ, सिर्फ अपनी फिक्र मत करो, दूसरों की भी फिक्र लो, सिर्फ अपने आराम के बारे में सोचो, दूसरों के आराम के बारे में सोचो। वअत्इमुत्तआम वसल्लू बिललैल वन्नासु नियाम, जब लोग सो रहे हों ऐसे वक्त में उठकर तुम तहज्जुद की नमाज़ पढ़ो। मोहतरम हजरात, तहज्जुद की नमाज एक ऐसी अजीम नमाज है, जो आदमी इस नमाज की पाबंदी करे यकीनन ऐसा इंसान कभी दुनियादार नहीं हो सकता। उसके अंदर दुनिया की वो हिर्स, वो लालच,
नहीं आती। जिस हिर्स व लालच में इंसान दूसरों को धोखा देता है, दूसरों के हक को मारता है, अपने दिल में दुश्मनियों को भर लेता है और अपने अंदर कदुरतों को पैदा कर लेता है और वहां रिश्ते नाते तोड़ने काटने, दोस्तियां खत्म कर ले और इख्तिलाफ की नौबत लाने की कोई चीज नहीं आती। यहां पर आप सल्लम ने फरमाया, जब लोग सो रहे हों ऐसे वक्त में तन्हाई में उठकर तुम अल्लाह को याद करो, मुसल्लू बिललैल वन्नास नियाम तदखुलुल जन्नत बिस्सलाम, और तुम जन्नत में सलामती के साथ दाखिल हो जाओगे। और उसी में आपने सहाबा के सामने बार बार ये कहा, अल मुमिनु लिल मुमिनि कल बुनियान यशुद्दु बअज़ुहु बअज़ा, के मोमिन मोमिन आपस में एक मजबूत दीवार की तरह है, एक मजबूत दीवार की तरह है। इसीलिए कोई मोमिन कमजोर ना हो और दूसरों को कमजोर ना करे, जुड़ कर रहें, मिल कर रहें। और कहीं पर आपने ये भी कहा, फरमाया अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमूना मिन लिसानिही व यदिही, एक मुसलमान कामिल मुसलमान वही है जो अपने हाथ से अपनी जबान से दूसरे मुसलमान को तकलीफ नहीं पहुंचाता, अपनी जात से किसी को परेशान नहीं करता। और आपने आगे कहीं पर भी फरमाया, ला तहासदु वला तनाजशु वला तबागदु वला तदाबरु वकूनु इबादल्लाह इख्वाना, लोगो आपस में हसद मत करो, लोगो आपस में इख्तलाफ मत करो, लोगो आपस में एक दूसरे की बुराई ढूंढने की फिक्र मत करो कि वो क्या कर रहा है, उसकी गलती क्या है, इसकी गलती क्या है, एक दूसरे के पीछे बुराइयां बयान मत करो, बल्कि तुम भाई भाई बनकर रहो। और उसी हदीस में आपने फरमाया, अल मुस्लिमु अखुल मुस्लिम ला यज़लिमुहु वला यख़ज़ुलुहु वला यहक़िरुहु अत्तक़्वा हाहुना, के मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है। और भाई होने का मतलब यह है कि कोई किसी मुसलमान को मुसीबत में ना छोड़े, उसकी मदद किए बगैर ना रहे, और कोई किसी मुसलमान को हकीर ना जाने, उसकी इज्जत ना निकाले, उसे जलील ना करे, रुस्वा ना करे। और फरमाया तक्वा यहाँ है, अल्लाह का डर यहाँ है, तक्वा यहाँ इस कैफियत का नाम है। आप सल्लम ने मदीने में आने के बाद इत्तेहाद के खातिर मुसलमानों के डर को ख़त्म करने की खातिर आपने जो तालीमात दी हैं, सारी तालीमात आपस में मिलजुल कर रहने की, मुसलमानों की यकजहती की और एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के साथ देने की तालीमात आपने दी है। मोहतरम हजरात, मस्जिद बनाने और भाईचारा कायम करने और मुसलमानों में मोहब्बत बढ़ाने के बाद अब आपके सामने बड़ा मसला था, वो जमात जिसे यहूदी कहा जाता है वो मदीने के अंदर हैं, अब इन्हें भी साथ लेकर चलना है, वरना ये कोई रीशा दवानी करेंगे, कोई खिलाफ वर्जी करेंगे, बल्कि लोग कर भी रहे थे। इनके बाज अफराद मक्के वालों की बात मानकर मुसलमानों के खिलाफ जंग की तैयारी कर रहे थे। लोग सारे के सारे जमा हो गए, वहां पर आप सल्लम पहुंचे और लोगों के सामने बस इतनी बात रखी, कहा क्या तुम खुद अपने ही लोगों के खिलाफ जंग करोगे, क्या तुम अपने ही लोगों को जान से मार दोगे। बस इतनी बात रखना था कि वो सारे के सारे लोग मुंतशिर हो गए और मुसलमानों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर सके। ये यहूद जो एकदम जालिम कौम, सरकश कौम, नबियों के कत्ल करने वाली कौम और इस्लाम को कभी कबूल ना करने वाली कौम थी, आप सल्लम ने मदीना आने के बाद तीसरा काम मोहब्बत के लिए, उल्फत के लिए जो किया, वो काम था मुसलमानों और यहूदियों के दरमियान एक कानून बनाना। मुसलमानों और यहूदियों के दरमियान आपने चंद उसूल तय किए, कहा कि हम मदीने में रहने वाले हैं, हम सब मिल कर रहेंगे, एक दूसरे के खिलाफ नहीं जाएंगे, अगर कोई दुश्मन हम में से किसी एक के खिलाफ लड़ने आता है तो सब मिल कर लड़ेंगे और हम आपस में एक दूसरे का ख्याल करेंगे। मदीना आने में आप सल्लम के सामने बहुत सारे चीज़ें थीं और सहाबा के लिए भी चीज़ें थीं। एक चीज़ क्या थी, इसे उखुवत इस्लामी कहते हैं, इस्लामी भाईचारा। दूसरी चीज़ थी उखुवत सिला रहमी, यानी रिश्तेदारों के उखुवत।
और तीसरी चीज़ थी उखुवत वतनी, यानी वतन की भाईचारा, यानी वतन के अंदर रहने वाले सारे लोगों को एक करना। अगर सारे लोग एक ना हों तो खुद ब खुद बिगाड़ पैदा हो जाता है, फसाद बरपा हो जाता है। तो इसीलिए आप सल्लम ने मदीने को अमन की हालत में रखने के लिए जो फसाद पहले था उस फसाद को ख़त्म करने के लिए आपने कानून बनाया, और उस कानून में आपने कुछ उसूल मुतय्यन किए, और उन उसूल में एक बहुत बड़ी बात यह थी कि हम सब मिलकर रहेंगे, हम आपस में एक दूसरे के ख़िलाफ़ लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे। लेकिन यहूदियों ने वक्ती तौर पर इस बात को मान लिया। जैसे जैसे वक्त गुज़रता गया यहूदियों ने इस वादे को तोड़ना शुरू कर दिया। मोहतरम हज़रात, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों के लिए मदीने की सरज़मीन एक बहुत ही बेहतरीन किला बन गई थी, इस्लाम को लेकर चलने, इस्लाम की दावत को फैलाने के लिए एक बेहतरीन किला बन गई थी। लेकिन मक्का के मुशरिकीन मदीना आने के बाद भी रीशा दवानियाँ कर रहे हैं, खिलाफ वर्जी कर रहे हैं और डराने धमकाने के काम कर रहे थे। ऐसे वक्त में आप वसल्लम ने सोचा कि इन्हें अगर हम कुछ कमज़ोर करें, जिस चीज़ के बलबोते पर ये नाच रहे हैं, जिस चीज़ की नशे में ये इस तरह के कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, अगर हम इन्हें कुछ कमज़ोर कर दें तो इसके बाद ये मुसलमानों के ख़िलाफ़ नहीं आ सकते। तो इनका तिजारती काफिला जब शाम गया था अबू सुफियान की मातहती में, एक सहाबी ने देखा कि शाम से ये मक्के का काफिला लौटकर मक्का जा रहा है, तो आकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की खबर दी, बताया सुनाया। तो आप वसल्लम ने सोचा कि चलो, इनकी सबसे बड़ी चीज़ माल है, माल की वजह से लोग इतना इतरा रहे हैं, तकब्बुर कर रहे हैं और इस्लाम के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, चाहिए कि हम इन्हें माली तौर पर कमज़ोर करें। और क्यों ना ये फ़ैसला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते और मुसलमानों के लिए ज़रूरी होता। एक तो मक्के वालों ने हिजरत करने वाले मुसलमानों की जायदाद को छीन लिया था, उनके माल को छीन लिया था, बदले के तौर पर ज़रूरी था कि इनके माल को छीन लिया जाए, और दूसरी तरफ ये माल के नशे में इस तरह की हरकतें कर रहे थे। तो आप सल्लम ने सोचा कि चलो, इनके इस काफिले से इनके माल को हम ले लेते हैं, अगर इनका माल कम हो जाएगा तो फिर कभी ये लोग नहीं उठ पाएंगे। तो आप सल्लम बदर के इलाके में चले गए काफिले से माल को लेने के लिए। ये काफिला बड़ा माल का ख़जाना लेकर लौट रहा था, जिसकी मकदार रहीकुल मखतूम किताब के अंदर ये बताया गया है कि 1000 ऊँटों पर तकरीबन ये 50,000 दीनार सोने के सिक्के, 50,000 दीनार के सोने के सिक्के ये पूंजी लेकर लौट रहे थे मक्के की तरफ, जिसकी मकदार बताई गई 262 किलो सोना, 262 किलो सोने के बराबर ये पूंजी लेकर लौट रहे थे, बड़ी मकदार थी। तो सोचा कि अगर हम इसे ले लेंगे तो इनकी ताकत कमज़ोर हो जाएगी। वहाँ पर आप पहुँचे, लेकिन काफिला बड़ी सलामती के साथ मक्का पहुँच गया। चूँकि अबू सुफियान बड़े चालाक इंसान थे, अपनी चालाकी से मक्का पहुँच गए। अबू जहल इतराता हुआ जब बदर के इलाके में पहुँचा, उसे खबर दी गई कि चलो लौट जाओ, काफिला वापस आ गया है। लेकिन ये तकब्बुर में था, इसने कहा कि नहीं, आज हम यहाँ ठहरेंगे, शराब पिएंगे, जानवर दबाह करके गोश्त खाएंगे और नाचने वाली हमारे दरमियान नाचेंगी और इसका चर्चा पूरे अरब में होगा, हमारे जुरात का और हमारी शजाअत का चर्चा पूरे अरब में होगा और इसके ज़रिए मदीने के अंदर एक खौफ बैठेगा। लेकिन अल्लाह का फ़ैसला ही अलग था। रब्बुल आलमीन ने जंग का कानून सुना दिया, हुक्म दे दिया कि अब तुम इनसे जंग कर लो। तो ये सबसे पहली इस्लामी जंग थी जो दूसरी हिजरी में वाकई हुई, और दूसरी हिजरी में अल्लाह ताला ने जंग का हुक्म दिया, रोज़े का हुक्म दिया, ज़कात का हुक्म दिया, कई अहकामात रब्बुल आलमीन ने दो हिजरी में अता की। ये जंगे बदर अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से मुसलमानों के हक में हो गई, मुसलमान कामयाब हो गए। रमज़ान के महीने में ये जंग हुई थी, लेकिन रमज़ान के ख़त्म होते ही जो ईदुल फितर का दिन आया, मुसलमानों के लिए यकीनन ये दिन तो बड़ा ही खुशी का दिन था। एक तो ईद होने के लिहाज से खुशी का दिन, दूसरा जंग जीतने के लिहाज से खुशी का दिन, तीसरा
इससे पहले की कौमों के लिए माले गनीमत हराम था, लेकिन अल्लाह ताला ने जंगे बदर में माले गनीमत को मुसलमानों के लिए हलाल कर दिया और उस माल से मदीने के गरीब सहाबा मालदार हो गए। इस लिहाज से भी इनके लिए बड़ा खुशी का दिन था। और चौथी चीज़ इनकी खुशी में ज़्यादती करने वाली ये थी कि जंगे बदर के ज़रिए अल्लाह ताला ने मुसलमानों का रोब मदीने में रहने वाले यहूदियों के अंदर भी पैदा कर दिया और मक्के में रहने वाले मुशरिकों के अंदर भी पैदा कर दिया, और मदीने के अतराफ जो भी लोग थे जो इस्लाम के खिलाफ कभी बातें करते थे, लेकिन इस जंग के ज़रिए रब्बुल आलमीन ने सबकी ज़बानों को बंद कर दिया और इसके बाद मुसलमानों के लिए इस्लाम की दावत का काम करना आसान हो गया। मोहतरम हजरात, मदनी ज़िंदगी में जो ज़्यादा अरसा आप सल्लम के साथ गुजरा है मुसलमानों को इत्तेहाद करने और यहूदियों को साथ लेने के बाद, इस्लाम को फैलाना था और इस्लाम को फैलाने के लिए आप सल्लम ने दिन रात एक की कोशिश की और इसमें कई सहाबा ने अपनी कुर्बानियाँ दीं। और इस्लाम को फैलाने में अगर कोई रुकावटें आतीं तो वह उन रुकावटों का जवाब देना पड़ा, तो उन रुकावटों के जवाब में जंगें करनी पड़ी। तो मदीने में आने के बाद अल्लाह ताला के हुक्म से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई जंगें की। उसमें पहली जंग जंगे बदर 2 हिजरी में हुई, उसके बाद दूसरी जंग जंगे वहद 3 हिजरी में हुई, फिर उसके बाद तीसरी जंग जंगे खंदक 5 हिजरी में वाक़े हुई। और इस दरमियान में यहूदियों के ख़िलाफ़ जंगें होती रहीं और मदीने के अतराफ़ में जंगें होती रहीं, लेकिन जंगे खंदक के बाद मक्के वाले बिल्कुल कमज़ोर हो गए और अब इनके पास इतनी ताकत नहीं थी कि दोबारा मुकाबला कर सके। तो 6 हिजरी में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में देखा कि आप एहराम की हालत में हैं और काबतुल्लाह का तवाफ़ कर रहे हैं, तो गया ख्वाब के ज़रिए आपको बताया गया कि अब आप उम्रा करने जाइए, उम्रा करने के जाइए। इसलिए कि जब आप मदीना आए थे तो मक्के वालों ने बैकाट, जो तिजारती बैकाट किया था, उसमें ये भी कहा था कि अब मुसलमान दोबारा काबतुल्लाह में दाखिल नहीं हो सकते, ये भी बैकाट किया गया था। लेकिन 6 साल के बाद अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया कि अब आप उम्रा किए जाइए। उम्रा के लिए पहुँचे, हुदैबिया के इलाके में आपने पड़ाव किया, लेकिन मक्के वालों ने आने से रोका और उस दरमियान में सुलह हुई, मक्के वालों और मदीने वालों के दरमियान सुलह हुई। कहा कि 10 साल तक हम आपस में नहीं लड़ेंगे, हमारे दरमियान जंग नहीं होगी। और इस सुलह में कई सख्त शर्तें भी रखी गईं, आप सल्लम ने सारी शर्तों को तस्लीम कर लिया, इसलिए कि इस सुलह के बाद एक और नई जिंदगी आने वाली है, इस्लाम और ज्यादा फैलने वाला है। यह फैसला रब्बुल आलमीन की तरफ से था। आप सल्लम सुलह करके लौटे और लौटने के बाद वहां आपने मदीने से बाहर जो दूसरे ममालिक हैं, शाम का इलाका है, रोम का इलाका है, फारस का इलाका है, दूर दूर इलाके के बादशाहों के नाम खत लिखना शुरू कर दिया। चूंकि अब यहाँ अमन आ गया है, मक्के वाले कभी हमला नहीं करेंगे, 10 साल तक जंग ना होने का वादा हो चुका है, आपने दावत देने के लिए खत लिखना शुरू कर दिया कि असलिम तस्लिम, इस्लाम ला लो, अमन में आ जाओ, इस्लाम कबूल कर लो। दावती काम यहाँ आपने ज़्यादा ज़ोर के साथ, शोर के साथ कर दिया। लेकिन 2 साल क्या गुजरे, मक्के वाले फिर अपना वादा तोड़ दिए। 10 साल की जंग का जो वादा था उस वादे को उन्होंने तोड़ दिया। ये अल्लाह का फैसला ही था कि फिर 2 साल के बाद अल्लाह ताला ने मक्का फतह करने का हुक्म दे दिया। 8 हिजरी में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो मक्का जहाँ से मुसलमान निकल कर आए थे, वो मक्का जहाँ से अल्लाह के रसूल निकल कर आए थे, उसी मक्का में मुसलमानों को रब्बुल आलमीन ने बड़े अमन के साथ दाखिल होने की इजाज़त दे दी। मक्का भी मुसलमानों के हाथों में आ गया। अलगर्ज ये 8 हिजरी में जब मक्का फतह हुआ, कि ये मक्का फतह होना ही था कि हर तरफ से लोग इस्लाम में आने लग गए, जिसका जिक्र रब्बुल आलमीन ने सूरह नस्र के अंदर किया है, جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا, कि तुम देखोगे कि लोग कौम के कौम, कबीले के कबीले, गांव के गांव इस्लाम में आ जाएंगे। बल्कि मक्का फतह होने के बाद 9 हिजरी में तबूक के इलाके में एक बड़ी जमात, बड़ी ताकत इस्लाम के खिलाफ जंग करने के लिए तैयार हो गई थी, लेकिन आप सल्लम ने सख्त गर्मी में भी सहाबा को लेकर वहां पहुंचे, 20 दिन तक तबूक में क़ियाम किया,
किया, जिसने ऐलान किया था उसकी हिम्मत नहीं हुई कि सामने आकर ठहर सके, सामने आकर मुकाबला कर सके। रब्बुल आलमीन इतना गलबा मुसलमानों को अता कर दिया था, दावा तो किया लेकिन दावा करके सामने आने की ताकत उसके अंदर नहीं थी। इस कदर रोब अल्लाह ताला ने दुश्मन के अंदर डाल दिया था। अलगर्व अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना पहुंचने के बाद 10 साल तक मदीना में रहे। 10 साल के बाद अल्लाह ताला ने आपको दुनिया से उठा लिया, आप दुनिया से रुखसत हो गए। यकीनन ये मदनी ज़िंदगी एक बहुत बड़ी तारीख है जिसे आधे घंटे के अंदर बयान करना नामुमकिन है, लेकिन आपके सामने जो इशारतन बातें बताई गई हैं उसमें बस नतीजे के तौर पर मुझे आपके सामने एक बात करनी है। वो बात ये है कि देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बचपन से लेकर वफात तक जो गुज़री है हमेशा मेहनत करने में गुजरी है। बचपन से लेकर वफात तक कभी भी आपने आराम नहीं किया, कभी आराम नहीं किया। आप तारीख को पढ़ कर देख लें, पैदा होने के बाद कहाँ चले गए, कबीला बनू सादिया के पास चले गए, हलीमा सादिया के घर में थे, वहाँ पर बकरियों के साथ खेलना, बच्चों के साथ खेलना, बकरियाँ चराना। जब लौट कर आए तो ना बाप है ना माँ है, दादा, दादा भी इंतकाल कर गए, चाचा के घर में हैं, लेकिन 10-12 साल के हो गए वहाँ से बकरियाँ चराना शुरू कर दिया, जंगलात का सफ़र करके बकरियाँ चराने लगे। 25 साल में तिजारत में उतर गए, तिजारत करने लग गए। 40 साल में नबी बन गए और ज़िम्मेदारी बढ़ गई, और नबी बनने के बाद कितने मुश्किलात का आपने सामना किया है। हिजरत करके जाना ये खुद मुश्किल काम था, उसे भी आपने आसानी के साथ तय कर लिया। मदीना में गए 10 साल थे लेकिन वहाँ माल की फरावानी थी, ताकत थी, हुकूमत थी, सारी चीज़ें थी, इसके बावजूद कभी आपने वहाँ भी आराम नहीं किया। आपकी 63 साल ज़िंदगी हमें ये तालीम देती है, बताती है एक इंसान को चाहिए कि कभी वो आराम ना करे। यहाँ दुनिया में इंसान आया ही है कुछ करने के लिए, और वो क्या है, अल्लाह की इबादत, अल्लाह को राज़ी करना। यहाँ आराम करने के लिए इंसान नहीं आया है, इसलिए कि इंसान कितना भी आराम कर ले, मिसाल के तौर पर अगर मैं आज का दिन आराम कर लूँ एक दिन तो गुजर जाएगा, फिर कल दूसरा दिन आएगा, आखिर मैं कब तक आराम करूँगा, आखिर मैं अपनी ज़िंदगी कब तक ऐसे आराम में गुजारूँगा। इंसान आराम करने के लिए नहीं बल्कि मेहनत करने के लिए भेजा गया है। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का एक बेहतरीन नमूना हमें मिलता। और दूसरी बात यहाँ पर ये है मोहतरम हजरात, देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से एक नसीहत हमें मिलती है कि इंसान किसी चीज़ को चाहता है लेकिन वो चीज़ फ़ौरन नहीं मिलती, और फ़ौरन ना मिलने पर मायूस हो जाता है। ऐसे वक्त में चाहिए कि अल्लाह के रसूल को देखे, आपकी ज़िंदगी को देखे कि कितनी ऐसी चीज़ें हैं जो आप वसल्लम चाह रहे थे लेकिन फ़ौरन आपको नहीं मिली। मक्के के अंदर आप चाहते थे कि अमन आ जाए, सारे लोग मुसलमान हो जाएं, क्या हुआ, नहीं हुआ। कब हुआ, मक्की ज़िंदगी के 13 साल, मदीनी ज़िंदगी के 8 साल, 21 साल के बाद आपका वो ख्वाब पूरा हुआ जो आप चाहते थे कि मदीना मक्का पूरा का पूरा इस्लाम में आ जाए, सारे लोग मुसलमान हो जाएँ 21 साल के बाद। और उससे बढ़कर मदीना आने के बाद जो जो चीज़ें आप चाहते थे क्या सारी चीज़ें आपको मिली, सारी चीज़ें हुई, नहीं, बल्कि आप 10 साल तक वहाँ रहे, आखिरी वक्त में आपने वो सारी चीज़ें देखी कि मुसलमानों में अमन आ गया, खुशहाली आ गई है, इस्लाम फैल गया है और लोग नमाज पढ़ रहे हैं, आप देखकर खुश हो जाते। आखिरी लम्हे की हदीस को आप पढ़ लें कि जब आप पर गशी तारी होती, तकलीफ़ आती, तो आप पर्दा उठाकर देखते कि लोग मस्जिद में नमाज़ पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं, देखते कि अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नमाज पढ़ा रहे हैं और लोग नमाज़ पढ़ रहे हैं, खुश हो जाते, मुस्कुराते, चलो मेरा काम हो गया जिस काम के लिए मैं आया। यकीनन ये आप सल्लम की ज़िंदगी में आज इस तारीख के ज़रिए हमें ये दो बातें याद रखने की ज़रूरत है कि हमें यहाँ आराम करने के लिए नहीं आए, और दूसरा अगर कोई चीज़ वक्ती तौर पर नहीं मिलती है कभी अल्लाह की ज़ात से मायूस ना हो, ज़रूर मिलकर रहेगी लेकिन कुछ देर से मिलेगी, कई मुश्किलात के बाद मिलेगी, कई परेशानियों के बाद यकीनन वो चीज़ मिलकर रहेगी। रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह ताला हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को उसवा नमूना बनाने की तौफीक अता फरमाएँ। अल्लाह ताला मदनी ज़िंदगी के जो वाकियात
इबरत खेज़ हैं। अल्लाह हमें उन वाक़ियात से नसीहत हासिल करने की तौफीक अता फ़रमाएँ। अल्लाह ताला हम तमाम को मरते दम तक नमाज़ों का अहतमाम करने और तेरी इबादत करने की तौफीक अता फ़रमाएँ। रब्बुल आलमीन हम में से जो अहबाब सुस्ती करते हैं, काहिली करते हैं, आरामदेह ज़िंदगी गुजारते हैं, अल्लाह ताला हम तमाम को सुस्ती करने, काहिली बरतने से बचने की तौफीक अता फ़रमाएँ। रब्बुल आलमीन हमें अपनी ज़िंदगी के मकसद को समझने की तौफीक अता फ़रमाएँ। रब्बुल आलमीन अल्लाह की इबादत इताअत में मेहनत करने, कोशिश करने की तौफीक अता फ़रमाए। रब्बुल आलमीन जो हमें परेशान हाल हैं सबकी परेशानियों को दूर फरमाए। अल्लाह ताला जो कर्ज में हैं उनकी कर्ज की अदायगी का जरिया अता फ़रमाए। रब्बुल आलमीन हमारे घर बार में, कारोबार में, आल औलाद में बरकत अता फ़रमाए। रब्बुल आलमीन जो भी बीमार है अल्लाह उन्हें शिफाए कामिला आजिला अता फ़रमाए। आमीन। बारकल्लाहु बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरानिल मजीद व रफ़अना व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हमीद इन्नहु तआला जव्वादुन करीम मलिकुन बर्रुन रऊफुन रहीम रब्बुन हलीम। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين وخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين عباد الله رحمني ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى وأولى وعز وأكبر.